क्यों नहीं होगा? नजर ही नहीं आना हैंडसम फेस। अभी डिनर का टाइम है, खाने का टाइम है, लेकिन हलाल चीज़ों में ऑप्शंस जो हैं वो बहुत कम है, तो भूखे मरेंगे। अभी तक जितने भी मोड्स ऑफ ट्रैवलिंग हैं, आई थिंक मैंने सब में सफ़र किया, जैसे बाइक, कार, बस, ट्रेन, प्लेन और शिप में नहीं किया। लेकिन किया नहीं है तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि करना ही नहीं है। Center, and we are going to get a little bit knowledge about the function of this whole center. We will first take a photo at the Tianqi, which means the stairs to the heaven. ये है शेखू ओशन कल्चरल सेंटर। अब ये जो गाइड है वो तमाम जो शिप्स हैं उनकी हिस्ट्री बता रही है, और जितनी भी यहाँ पे पेंटिंग्स हैं उनकी हिस्ट्री बता रही है, कब बनाई, किसने बनाई, और शिप्स जो हैं ये कैसे, पहला शिप कैसा था, फिर इवॉल्व होते हुए कैसे कैसे बनते गए। ये शाहरुख खान मूवी में आपने नहीं देखा? वही है वीरज़ारा। नहीं, ये कितने हज़ार साल पुराना है पता है? वीरज़ारा ना, ये तकरीबन 5000 तो होगा मिनिमम, अकॉर्डिंग टू चाइनीज जब जहाज बने भी नहीं थे उस टाइम का। ये इन लोगों ने बना के दिया था कि ऐसे बनाओ ना ये अभी हम लोग जा रहे हैं शिप पे। चेक करने लगे ना उसी इतना 48. रिकॉर्ड हो रहा है सब। हमारी बेइज्जती थी। यस।救生笛可发出求救信号，这是伙伴绳，可与他人相连接。这是救生。
क्रूज़ शिप पे सफ़र करने का तो अपना मज़ा है, लेकिन ये जो सीन है ना, सब लोग अपनी टर्न का इंतज़ार कर रहे हैं। ये तो थर्ड फ्लोर है, कैप्टन फर्स्ट फ्लोर पे है। कैप्टन को सो जाना चाहिए। अच्छा, ये ना, ये सारा ये इधर से हम लोग निकले थे और इतनी दूर पहुंच चुके हैं। मैकडॉनल्ड में बेस्ट फिश बर्गर अभी डिनर का टाइम है, खाने का टाइम है, लेकिन हलाल चीज़ों में ऑप्शंस जो हैं वो बहुत कम है, भूखे मरेंगे। अभी हम लोगों ने खाना शाना खा लिया। खाना क्या खाना था यार, हलाल कुछ भी नहीं था सिवाय फ्राइड राइस के, वही खाए। अभी पता नहीं कोई मूवी शूवी दिखाने लगे, क्या करने लगे। लेट्स सी। इतनी ज़्यादा रश। पहले मुझे लग रहा था शायद कोई मूवी शूवी दिखाएंगे, लेकिन ये मैजिकल शो है। You're unbelievable. You're so unbelievable. तीन घंटे की एक शॉर्ट ट्रिप के बाद हम लोग वापस पहुंच गए हैं। हम लोग वो मैजिकल शो देख रहे थे, तो जिस दौरान हम लोग मैजिकल शो देख रहे थे और
लोग वापस पहुंच गए हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही था, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।